वेलकम स्टूडेंट्स, दिस वीडियो लेक्चर इज अ पार्ट ऑफ क्लोज एंड पब्लिक स्कूल डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम। टुडे वी कंटिन्यू अवर चैप्टर 4 केमिकल काइनेटिक। इन अवर प्रीवियस लेक्चर वी ऑलरेडी कंप्लीट द इंटीग्रेटेड रेट एक्सप्रेशन फॉर जीरो एंड फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। टुडे वी कंटिन्यू द फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन। ओके, इन प्रीवियस क्लास वी डिस्कस about the dependence of a reaction on temperature. So this graph explains why on increasing every 10 degrees Celsius temperature rate of reaction is just double. ऐसा क्या हुआ है जिससे 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो जस्ट डबल हो जाती है, डबल और ट्रिपल। बेसिकली दैट ग्राफ एक्सप्लेन एवरीथिंग। दिस ग्राफ is also known as Boltzmann distribution curve. There is a distribution of energies which is shown by this graph. You can see here on x-axis we can take kinetic energy, or in case of y-axis we have to take fraction of molecules. Fraction of molecule is basically the ratio of number of reactant molecule that actually participate in the reaction to the total number of reactant molecules. That is a fraction of molecules. Okay, so you can see here in this there are two curves in this graph. Okay, the first curve that is shown by blue color, in this curve, yes, that curve is observed at temperature T, while the slightly green color curve is shown at the temperature that is T plus 10. Yes, what? T plus 10. You can see here, that is, that curve is observed when temperature is rise by 10 degree or 10 Kelvin. Okay, so in case of if you rise the temperature by 10 degree Celsius, at that time there is an increment of reactant molecules and which possess most probable kinetic energy. What is the basic mean of this most probable kinetic energy or optimal kinetic energy? The kinetic energy, optimal kinetic energy, is the energy which is basically required to carry out effective collisions. In our previous class we already discussed about this, that each reactants to convert into product required a minimum amount of energy. Okay, so on increasing 10 degree Celsius temperature there is an extra fraction of molecules that can be added to the previous one that possess the most probable kinetic energy, and because of that increment or extra fraction of molecules, rate of reaction is just twice. Come to the next, effect of reactant concentration. Basically we obtain data from the rate law. Rate is directly proportional to r to the power n. N is here is a order of reaction. So if we increase the concentration of reactant according to above expression, then we obviously get the effect of reactant concentration on rate of reaction. If suppose suppose the n value of n is zero, that means order of reaction is zero, at that time effect of reactant concentration is nullified. Come to the next. Yes, various numerical can be seen on the basis of this effect of concentration. I will give the only one example here, very simple, 1 or 2 mark question that can be seen in our board examination. The question is like that: rate law for a reaction is rate is equal to k a to the power 1 and b to the power 2. कोई reaction है, उसमें दो reactants हैं a और b. a follow करता है first order kinetic और b reactant जो है follow करता है second order kinetic. Then we have to calculate कि रेट ऑफ रिएक्शन पर क्या प्रभाव पड़ेगा
अगर आप कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए इज बिकम हाफ, अगर आप जो है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए को आप क्या कर दे, पहले से आधा कर दे। वाइल सेकेंड केस, इफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए एंड बी बिकम्स डबल, जब आप ए और बी की कॉन्सेंट्रेशन क्या कर दें, जस्ट डबल कर देंगे, तो रेट ऑफ रिएक्शन पर क्या इफेक्ट होगा। इन केस ऑफ सी, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए बिकम हाफ, ए को आप आधा कर दें एंड बी रिमेन्स एज सच, यानी कि बी जो है वो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक को ही फॉलो कर रहा है, बी की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो वही है। ओके, इसका मतलब ये, तो क्या इनके सॉल्यूशंस क्या होंगे। तो इन केस ऑफ ए यू कैन सी हियर, फर्स्ट वी हैव टू राइट द रेट लो एक्सप्रेशन, आई राइट एंड मार्क्ड एज अ इक्वेशन नंबर 1। ओके, नाउ व्हाट द एग्जामिनर आस्क, यस व्हाट इंफॉर्मेशन वी ऑब्टेन फ्रॉम द क्वेश्चन, यू हैव टू राइट आर डैश। आर डैश इज अ यस इज अ न्यू रेट। ओके, सो वी रिप्रेजेंटेड बाय आर डैश इज इक्वल टू के, क्या बोला था, ए को आधा कर दिया है, तो आप ए को क्या कर दें, ए बाय 2 कर दें। बी एस सच, बी के जिस अदर रिएक्टेंट्स के बारे में अगर कुछ नहीं बोला है, इसका मतलब उनकी कॉन्सेंट्रेशन के साथ उन्होंने कोई चेंजेस नहीं किए, तो आपको उनको जो है इंक्लूड करना है जैसा वो है वैसे, ए बाय 2 हो गया। ओके, नाउ वी हैव टू सेपरेट दिस हाफ फ्रॉम दैट इक्वेशन। आप इस एक्सप्रेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मैंने हाफ को जो है आगे ले लिया यहाँ पर, 1/2 के ए टू द पावर 1 एंड बी टू द पावर 2, ये एक्सप्रेशन आपको ऑब्टेन हो। नाउ इफ यू कंपेयर दिस इक्वेशन विद द फर्स्ट इक्वेशन, आप इक्वेशन फर्स्ट से कंपेयर करें, तो ये पूरी चीज क्या कहलाती है, आर की इक्वल है, ये पूरी चीज जो है, तो पूरा जो वैल्यू है दैट इज इक्वल टू आर, वी कैन राइट आर डैश इज इक्वल टू 1/2 आर। इस एक्सप्रेशन का मतलब ये है कि आपका जो करंट जो रेट है आफ्टर रिड्यूसिंग द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट ए जस्ट हाफ, तो रेट ऑफ रिएक्शन पर क्या इफेक्ट होगा, कि जो आपकी करंट रेट है, नई जो रेट है वो पहले से आधी हो जाएगी। एज सिमिलर बी एंड सी सॉल्यूशन आर प्रोवाइडेड, यू कैन सोल्व इन योर कॉपीज एंड गो फॉर द मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस। कम टू द नेक्स्ट, नाउ नेक्स्ट इफेक्ट इज इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट, हाउ कैटलिस्ट अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन। तो कैटलिस्ट के बारे में आपको मैं बता दूं कि कैटलिस्ट जनरली मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स मेक अ कॉमन मिस्टेक दैट दे ऑलवेज कंसिडर दैट कैटलिस्ट ऑलवेज इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन, इज नॉट नेसेसरी, कैटलिस्ट मे डिक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन ऑल्सो। ओके, तो ये ध्यान रखिए, कैटलिस्ट हमेशा रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाता नहीं है, घटा भी सकता है, डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन। सपोज आपकी बॉडी के अंदर कोई ऐसी रिएक्शन हो रही है जो एलर्जिक है, जो आपके लिए हार्मफुल है, तो आपको उसको क्या करना है, इनहिबिट करना है, कम करना है, एट दैट टाइम कैटलिस्ट काम में लेंगे, दैट इज कॉल्ड नेगेटिव कैटलिस्ट। किसी रिएक्शन की रेट ऑफ रिएक्शन को वो कैटलिस्ट जो कम कर दे उसे बोलते हैं नेगेटिव कैटलिस्ट, एंड दोस कैटलिस्ट विच इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन आर कॉल्ड पॉजिटिव कैटलिस्ट। ओके, बट इन दिस ग्राफ वी शो ओनली पॉजिटिव टाइप ऑफ कैटलिस्ट, यू कैन सी हियर, क्योंकि यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रहा है। ओके, कैटलिस्ट का एक्चुअली काम क्या होता है, हाउ इट इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन। कैटलिस्ट लोअर डाउन द एक्टिवेशन एनर्जी, कैटलिस्ट क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को क्या कर देता है, कम कर देता है, एक्टिवेशन एनर्जी बैरियर को कम कर देता है। बैरियर का मतलब समझते हैं, दैट मींस दैट एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट रिएक्टेंट इनटू प्रोडक्ट। देखिए यहाँ पर आपको इतना एनर्जी आपको रिक्वायर्ड है, ये अमाउंट, अगर ये एनर्जी होगी तो ये रिएक्टेंट कन्वर्ट होगा किसके अंदर, प्रोडक्ट के अंदर। कैटलिस्ट क्या करता है, इस एनर्जी बैरियर को, इस ब्रेकर को छोटा कर देता है, स्मॉल कर देता है, तो क्या होगा, रिएक्शन फास्ट होगी और इजीली प्रोसीड होगी। ओके, सपोज वी हैव इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन, देन वी मस्ट लोअर डाउन दिस एक्टिवेशन एनर्जी, एंड इफ वी हैव टू डिक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन देन वी हैव टू इंक्रीज द एक्टिवेशन, वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट। ओके, आपके लिए होमवर्क है। ओके, क्लास 11th के बेसिस पर आप मुझे क्या ये बता सकते हैं, किस टाइप की रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक है या फिर एंडोथर्मिक है, हीट रिलीज हो रही है या फिर क्या हो रही है, गेन हो रही है, बताइए, आप ये घर से करके बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में। ओके, सो ईए और ईए डैश दो यहाँ पर आपके पास एक्टिवेशन एनर्जी है, देयर इज आई ऑलरेडी रिटन है विदाउट कैटलिस्ट, ये जो कर्व है ब्लू कलर का, ये इन एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट है, तो काफी लंबा पाथ है और यहाँ पर टाइम ज्यादा लगेगा और रेट भी स्लो होगी, एंड इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट ये जो पाथ है काफी शॉर्ट है ग्रीन वाला,
और इन दैट केस आपका जो है टाइम बचेगा और रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाएगा. सो फाइनली वी कैन राइट द नोट हियर कि एटलीस्ट कैन इंक्रीज और डिक्रीज रेट ऑफ रिएक्शन बाय मेकिंग चेंज इन एक्टिवेशन. इंक्रीज भी कर सकता है और डिक्रीज भी कर सकता है. तो कैटलिस्ट दो तरह के हुए, पॉजिटिव कैटलिस्ट एंड नेगेटिव कैटलिस्ट. ये आपने क्लास 10th में पढ़ा होगा आरबीएससी में. तो बेसिकली दोज कैटलिस्ट विच इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन आर कॉल्ड पॉजिटिव कैटलिस्ट, और ये पॉजिटिव कैटलिस्ट का ही एग्जाम्पल है. एंड दोज कैटलिस्ट विच लोअर डाउन द रेट ऑफ रिएक्शन आर कॉल्ड नेगेटिव कैटलिस्ट. कम टू द नेक्स्ट. सो वी डिस्कस ऑल काइंड ऑफ फैक्टर्स विच अफेक्ट द रेट ऑफ रिएक्शन टूडे. And in our next class, we discuss about the pseudo first order reaction and collision theory. Two topics are remains of this chapter. So we discuss in our later classes. So what are the exercise? Yes, there is no more exercise question. There is only 3 questions. Later we discuss other questions. So basically, catalyst increase the rate of reaction by increase or decrease? Yes, lower down the activation rate. Second point, catalyst decrease the rate of reaction by increase the activation rate. फर्स्ट क्वेश्चन में जो है फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा आपका डिक्रीज, और सेकंड में आएगा इंक्रीज. नेक्स्ट वन इज ऑन इंक्रीज एवरी 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रेट ऑफ रिएक्शन बिकम ट्वाइस. सो देयर इज अ 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर विल बी फिल इनसाइड दिस ब्लैंक स्पेस. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे क्लास. ओके, टुमारो वी विल डिस्कस स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन एंड कोलिजन थ्योरी एंड एंड दिस चैप्टर. If you have any doubt, you can ask in our comment section. Okay. Have a nice day. Thank you.